ओम नमः शिवाय। श्री पर्णा महाकाव्य पंचम सर्ग संतति पर्व। इसमें हम माता पार्वती जी के वैवाहिक एवं पारिवारिक जीवन के विषय में सुनेंगे। माँ गिरिजा भवानी गेह में निज द्वार पर जब आ गई, सब दौड़ कर आए दरस को छा गई सुषमा नई। रति ने पखारे पांव सादर आरती करने लगी, शिव पार्वती की देख जोड़ी प्रेम शाश्वत में पगी। सब और छाया था महा उल्लास अनुपम देश में, शिव साधना सी दिख रही गिरिजा अलंकृत वेश में। सब कर रहे थे वंदना शिव पार्वती की चाव से, सबके हृदय में शिव समाहित थे समादृत भाव से। जो थे स्वयं ही ब्रह्म धारक सृष्टि के व्यापार के, वे थे खड़े बंधन बंधे निज पार्वती से हार के। शिव का विपुल वैभव हृदय को खींचता था वेग से, उनके चरणों में नयन शैला के जड़े थे तेज से। उस दिव्य अर्जित रूप की उपमा नहीं कोई कहीं, जिसके दरस के हेतु आतुर देव सब उतरे मही। कर इंद्रियों को जो विवश विष पी गए एक श्वास में, रहते लगाए ध्यान योगी मुक्ति के विश्वास में। उन प्रभु की महिमा महा कहते न थकती लेखनी, आनंद अति आनंद से पुलकित हुई है मेदिनी। यह हृदय नत होकर सदा उनकी उतारे आरती, संस्कृति चरण पर नित्य जिनके दिव्य जीवन वारती। शिव और शिवा थे द्वार अपने छा रहा आनंद था, लगता कमल के कोश में बैठा भ्रमर स्वच्छंद था। शुक पढ़ रहे थे मंत्र कहते देवी स्वागत स्वागतम, कहती पिकी उड़ती हुई ए आगतम ए आगतम। पाए प्रकृति ने रूप नूतन जो प्रथम पाए नहीं, मैं ना लगी वह गीत गाने जो कभी गाए नहीं। पढ़ते चरण शिव पार्वती के हो गया चंदन भवन, अतिशय सुवासित मृदुलताओं ने किया नंदन सदन। थी लग रही तोरण लताएं झूमती नत द्वार पर, थे पुष्प तज कर डाल बिखरे द्वार पर मनहार कर। सुषमा प्रकृति की वर वधू का रूप रंग सवारती, करती निछावर मुग्ध होकर प्राण तन मन वारती। जो जन्म जन्म से साथ रहे तन मन से, बंध गए पुनः आनंदित हो बंधन से। परचन करती रति इंद्राणी हंस हंस कर, शिव खड़े शांत चित अतिशय भोले बनकर। रति ने विधिवत पूजन अर्चन करवाया, हंस हंस कर दोनों का कंगन खुलवाया। फिर लहकोरी खाते गिरजा के कर से, शिव दिखे सहज साधारण संयत नर से। गिरजा गौरी गृह लक्ष्मी पड़ी दिखाई, जब ले अनंत सुषमा निज ग्रह में आई। सबने उनको निज मातु सदृश जब पाया, सबके मुख पर थी दिव्य प्रेम की छाया। वह रूप अलौकिक जिसने जिसने देखा, वह हुआ मगन पा निज जीवन की लेखा। सब गण पार्षद श्रद्धा से पग में नत थे, करते बहुविधि सत्कार विनय अवनत थे। शिव संयत थे अति शांत गेह में आकर, गिरजा थी गरिमा मई स्वासन पाकर। सबने गौरी को मातु सदृश अपनाया, सबने ममता का अमृत प्रतिफल पाया। कर दिए अतिथि सब विदा बड़े आदर से, पाया अतिशय आशीष देव ऋषिवर से। बहुरत्न भेंट में दिए पिता से पाए, सब लौटे निज निज धाम शंभु चित लाए। इंद्राणी का वरुणी का गंगा गतिका, अति आदर किया शिवा ने भोली रतिका। सबको आभूषण दिव्य दिव्य बहनाए, लगते थे स्नेहिल बंधन अंग सुहाए। जाते जाते रो पड़ी रति इंद्राणी, रुंध गया कंठ रुंध गई शैलजा वाणी। सबको निज हृदय लगाया और दुर्लाया और दुलराया, सबने जीवन का मर्म पुण्य फल पाया। सब गण पार्षद सेवा में लीन खड़े थे, सबके मन पावन प्रेम रज्जु जकड़े थे। सब थे प्रसन्न गिरजा सीमा को पाकर, लगता था भू पर उतरी किरण सुधाकर। धीरे धीरे रवि छुपने लगा गगन में, मणि दीपक भरे प्रकाश जले आंगन में।
विषधर शिव तिनको छोड़ विविर में भागे, सबने ही अति आश्वस्त मोह निज त्यागे। शिव जटा जूट में उलझी चंद्रावली ने, लहराती कोमल श्यामल अलकावली ने, मुंह ढांक लिया आपस में उलझ उलझ कर, हो गई अमावस्या अभिनंदित सत्वर। भावंजलि में प्रेमाश्रु सलोने रख कर, खो गई शिवा हो गई शंभुवर विषधर। गिरिजा की गरिमा अनुपम छटा अनोखी, हो गई चेतना मर्दित दिव्य अदेखी। शैला ने शिव के सन्मुख किया समर्पण, शिव चरण पखारे किया विविध विधि अर्चन। युग युग के बिछड़े मिले महासुख छाया, शैला लगती थी शंभु समाहित काया। वे पावन क्षण थे दिव्य महासुखकारी, जब गिरजा ने निज सुषमा शिव पर वारी। जीवन जीवन में डूब गया था ऐसे, लहरे सागर तल छू आई हों जैसे। वह रात्रि हुई शिवरात्रि मृदुल सुखदाई, जो रात्रि शंभु ने गिरजा संग बिताई। बहुबिल्व पत्र बन गए देह की चादर, बिछ गए चरण में शिव के नत हो सादर। मंदार पुष्प चरणों में बिछे शिवा के, संदेश लिए थे मनमोहिनी पुरवा के। मलयानल आई मधुमय व्यजन डुलाती, शिव की श्वासों की उष्मा सहज बढ़ाती। शालमली वृक्ष ने दी मनमोहिनी छाया, बन गया शंभु का चाकर अति मन भाया। सुरभित सुमनों ने शैया स्वच्छ रचाई, जागी जागी थी तरुवर की तरुणाई। सब प्रकृति खड़ी थी हाथ जोड़ बोराई, सबके अंतर में शिव की मूर्ति समाई। सबने देखी यह सुंदर प्यारी जोड़ी, जिसके सन्मुख संस्कृति सुषमा थी थोड़ी। फिर बांसवनों में उपजा स्वर सुखदाई, फिर वंशी की ध्वनि बनी मृदुल शहनाई। पर्वत पर मैना राग सुहाग सुनाती, हो गई बावरी शिवा शंभु गुण गाती। गिरजा का मंगल रूप हुआ था टोना, अति मुग्ध हो गया वन्य प्रदेश सलोना। सब भांति समादृत हुई शिवा कल्याणी, सब भांति विश्व ने सत्ता उनकी मानी। जीवन उनका हो गया शंभु की छाया, इस भांति विश्व ने सह अस्तित्व बनाया। जब शिव समाधि ले लेते वह सुख पाती, उनके सुख में ही अपना सुख पा जाती। वे जग जननी वे जगत पिता कहलाए, दोनों ने जग के तीनों ताप घटाए। उनका वैभव था शिव का वैभव अपना, थी काल जयी उनकी कोमल संरचना। सबको अपनाती ममता नित्य लुटाती, हो गई शंभु का रूप शंभु गुण गाती। मृग चोनों सी आंखें अनुराग पगी थी, वे अलग ज्योति सी शिव के हृदय जगी थी। शिव का अपूर्व सानिध्य मिला संस्कारित, हो गई शिवा अतिशय आदृत सम्मानित। जो पुरुष प्रकृति को पाकर हुआ सुखारी, शिव हुए शिवा से द्विगुणित यश बलधारी। शिव के आंगन में अलख ज्योति सी जगती, शैला क्षण प्रतिक्षण शिव माया को छलती। शिव क्षण प्रतिक्षण निज ध्यान योग रम जाते, गिरजा को अपने निकट सदा ही पाते। शिव की आशा अभिलाषा से हो प्रेरित, हो गई शिवा शिव रंध्र बीच में केंद्रित। उनके जीवन का लक्ष्य हुआ शिव होना, निज सत्य आचरण से सुख शांति संजोना। थे सप्त महाआकाश झुके चरणों पर, थे सप्त सिंधु पी रहे चरण को धोकर। विभुता चिरवंदिनी थी प्रभुता के कर में, छा गया विपुल उत्साह पार्वती घर में। शिव की परिचर्या में निज दिवस बिताती, शिव के स्वजनों पर अद्भुत प्यार लुटाती। नंदी को देकर अति दुलार सुख पाती, शिव अलंकरण को नित उठ दूध पिलाती। सब भूत पिशाच हुए थे उनके चाकर, उनके आंगन में उतरा चंद्र प्रभाकर। सब ऋषि महर्षि जब शिव का ध्यान लगाते, शिव को विलीन निज शिवा हृदय में पाते। शिव आधे गिरजा दिखते थे, मोहित कर मन को त्रिविध ताप हरते थे। उनका स्वरूप हो गया योग की मुद्रा,
योगी के चित्त की तोड़ रहा था तंद्रा। थे एक आंख में काजल शंभु लगाए, और एक आंख में सारी सृष्टि रमाए। मस्तक पर शोभित आंख तीसरी दिखती, आधे मस्तक पर बिंदी लाल दमकती। आधे अंगों में रत्न जड़ित आभूषण, आधे अंगों में अहि सर्पों के भूषण। आधे तन पर गज चरम पड़ी बल खाती, आधे तन पर पीली चूनर लहराती। थी एक पाँव में पायल चुन चुन करती, और एक पाँव में नागिन लिपट मचलती। आधे सिर जटा जूट पर चंद्र सलोना, आधे सिर कुंडल केश कर रहे टोना। शिव का स्वरूप यह मंगलमय सुखकारी, केवल वे देख सके जो थे अधिकारी। आधे शिवा स्वरूप विहरते, अर्धनारीश्वर कहलाए चित मन हरते। शिव सत्य स्वरूप चैतन महाबलधारी, शिव की उष्मा से ऊर्जित सृष्टि कुमारी। विष पीकर जग की विषम वासना जीती, अहितन में लिए लपेटे हृदय रख प्रीति। शिव महाशून्य ओढ़े शमशान विहारी, भस्मी चंदन सी हुई सुगंधित न्यारी। छूकर शिव चरण अमंगल मंगल होते, शाश्वत गुरुता गरिमा अति भव्य संजोते। ओंकार अपर्णा का यह रूप मनोहर, हो गया सृष्टि की अनुपम अमर धरोहर। प्रभु निज स्वभाव वश आशुतोष कहलाए, निज शक्ति सदृश शैला को हृदय बसाए। धीरे धीरे यह काल चक्र चलता था, सबको मनवांचित प्रभु प्रसाद मिलता था। पाया माने मातृत्व अपूर्व अनोखा, उनके समक्ष सब संस्कृति लगती धोखा। वह एक सत्य का रूप सदा दिखती थी, चेतन मन में आनंद मृदुल भरती थी। सुकुमार चरण के नीचे धरण पिघलती, ममता के उर पर लहरें नित्य मचलती। आ गई सुनहरी भोर महासुखदाई, गिरजा के घर में मंगल बजी बधाई। सुत हुए शिवा के दिव्य रूप गुण वाले, छह मुख थे द्वादश नेत्र तेज में ढाले। स्कंद नाम दे पितु ने उन्हें पुकारा, था अद्भुत उनका रूप वेश सब न्यारा। छह कृतिकाओं ने पुत्र उन्हें निज माना, देवों ने उनको शिव स्वरूप ही जाना। कृतिकाओं से वह कार्तिकेय कहलाए, आनंदित करते हृदय विश्व मन भाए। शशि के समान दिन पर दिन बढ़ते जाते, माँ के आंचल पर प्रेम सुधा बरसाते। कटि किन किन रुंझुन रुंझुन आंगन करती, सबके मन में आनंद तरंगे भरती। शिव पुत्र हुए थे सबके हाथ खिलौना, माँ दृष्टि कुदृष्टि बचाती लगाती डिडौना। वह बीज हो गया वृक्ष अतुल बलधारी, देवों ने अपनी शक्ति चरण पर वारी। सबने उनको स्वीकारा निज से नानी, सबने शिव के सुत की प्रभुता पहचानी। सब हाथ जोड़कर करते शत शत वंदन, सबने सिर पग पर झुका किया अभिनंदन। फिर तारक के उत्पात सभी बतलाए, निज भय के कारण संशय सब समझाए। वध करना है तारक दम्भी अभिमानी, निश्चित कर शीश स्कंद बने सेनानी। लेकर माँ का आशीष सजाई सेना, निश्चित था देवों का मंगल ही होना। शिव ने निज शक्ति समर्पित सुत को कर दी, अंतर की ज्वाला कार्तिकेय में भर दी। षडमुख ने कंपित दशो दिशाएं कर दी, धरती के मन में प्रबल चेतना भर दी। सब देवों के संग पहुँचे समरांगण में, तारक का था साम्राज्य जहाँ कण कण में। चहुं और विशद अवसाद अवनि घेरे थे, सब और भयावह तारक के डेरे थे। ऋषि और महर्षि छुपे थे भय से व्याकुल, सबका जीवन था हुआ दीन शंकाकुल। यज्ञों का कर विध्वंस रक्त बलि देता, तारक ऋषियों की सुख संपत्ति हर लेता। होकर निराश सब भय से भागे फिरते, देवों की धरती पर दानव थे पलते। सब और रक्त के चीटे पड़े दिखाई, अम्बिकेश हृदय में जगी अग्नि लहराई। हो गए रक्तमय नेत्र ददकती ज्वाला, बढ़ गई क्रोध की अग्नि हुई विकराला। वह टूट पड़े उल्का से तारक दल पर, गोविंद राधे राधे श्याम गोपाल राधे राधे।
वह टूट पड़े उल्का से तारक दल पर, सब प्राण छोड़कर लगे भागने निश्चर। छा गया विपुल को लाहल दशों दिशा में, हो गया दिवस परिवर्तित काल निशा में। क्षण भर में लहूलुहान हुई थी धरती, चीखे सुन सुन कर उल्टी सांसें भरती। हो गए त्रस्त सब असुर बड़ा भय भारी, सबकी क्षमता कौनते शक्ति से हारी। सुनकर केवल हुंकार कांपते थर थर, सब भाग रहे थे पांव शीश पर धरकर। शैलजा पुत्र की धाक जमी थी रण में, उनका मयूर उड़ता था मुक्त गगन में। बैठे मयूर पर आसन दिव्य लगाए, दिव्यास्त्रों का अधिभार कमल कर लाए। नन्हे नन्हे हाथों में अस्त्र चमकते, भय के प्राणों में भी भारी भय भरते। कांपे धरती आकाश युद्ध में थर थर, सब राक्षस हुए हताश दृश्य यह लख कर। रुंडों मुंडों के ढेर लगे धरती पर, नाचा था प्यासा काल रक्त में धसकर। चीत्कारों से भर गया क्षितिज का आंचल, लगता था कोई पीट रहा यम सांकल। अब कार्तिकेय ने अग्नि बाण था फेंका, सबने असुरों को ज्वाल उगलते देखा। बैताल सदृश सब लगने लगे दिखाई, सबकी आत्मा कांपी थर थर थर्राई। चहुं ओर उठा था शोर महाभयकारी, चहुं ओर प्रलय की लगती थी तैयारी। कोमल मयूर के पंख हुए अति घातक, संस्पर्श मात्र से करते अरि को आहत। शत शत सहस्त्र कर धारण कर एक पल में, तारक ले कृत्रिम रूप दशा अरिदल में। सब देव प्रमथ गण खड़े रहे निर्भय हो, सब बोले हर हर महादेव की जय हो। जितना विकृत था रूप असुर तारक का, उतना ही था विकराल रूप शिव सुत का। हो गए नेत्र रक्तिम बिजली सी कौंधी, रुंडों की माला गिरी भूमि पर औंधी। पृथ्वी पर चहुं दिशि रुंड मुंड दिखते थे, शिव सुत की अनुपम शौर्य कथा लिखते थे। दिशि दिशि में छाए थे कोहरे के बादल, सब चीख रहे थे फैला कर कोलाहल। लाशों पर लाशें गिरी भूमि पर ऐसे, अजगर भी तल से लिपट रहे हों जैसे। यह महासमर था प्राण प्राण का घातक, असुरों के कुल के उदित हुए थे पातक। लप लप करती तलवारें टूट रही थी, रक्तिम धारे छाती से छूट रही थी। धरती पर गिरकर लहू बनाता दल दल, असुरों का जिसमें डूब रहा था छल बल। सब भय से थे आक्रांत असुर उत्पाती, सब अपने अपने आप हुए अपघाती। यम के अनुचर पी लहू छके मद माते, आश्वस्त घूमते थे आंखें मटकाते। सुंदर मयूर पर सौम्य रूप सेनानी, हंस हंस करते दो टूक शीश अभिमानी। यह युद्ध विरल था दानवता पर भारी, बच सका वही जो था संयत संस्कारी। दिव्यास्त्रों से फैला पहले उजियाला, फिर नभ पर छाया धुआं हुआ नभ काला। हो गया दिवस ही काल रात्रि की छाया, लगता था फैली इंद्रजाल की माया। चहुं दिशि छाया था शोर गगन तल भेदी, चल रहा यज्ञ साधरणी बनी थी वेदी। कट कट कर गिरती असुर देह समिधाएं, हो गई ऊर्ध्वमुख यज्ञ जनित ज्वालाएं। असुरों को पहले बीन बीन कर मारा, फिर तारक को दे मृत्युदंड उद्धारा। पूर्णाहुति पाकर यज्ञ देवता न्यारी, हो गए हृदय से तुष्ट मिला सुख भारी। छा गई धरणी पर शांति मिला सुख भारी, हो गए अभय ऋषिगण मानव वनचारी। देवों ने दी अद्भुत पुष्पों की वर्षा, हो गए द्वंद दुख दूर मनुज मन हर्षा। चहुं दिशि प्रकाश की ज्योति जगी त्रिभुवन में, सब झुके चरण में कार्तिकेय के क्षण में। सबने असुरों से मुक्ति सहज ही पाई, सबने नत होकर कीर्ति शंभु सुत गाई। धरती पर फैला रक्त मेघ ने धोया, शुभ संस्कृति का नव बीज धरणी पर बोया। सब शव गहर में खींच पवन ने डाले, हिमखंडों ने फिर अपने प्राण उछाले।
पाकर इंगति भू आश्रय दे असुरों को। हिमखंडों ने ही पाट दिया विवरों को। जय हो की गूंज रही थी वाणी। आश्वस्त हुए थे सब तुष्ट हुए सेनानी। सब मनुज देव किन्नर आनंदित होकर गाते थे स्तुति गान प्रेम में खोकर। सबके जीवन आराध्य हुए सेनानी। सबने प्रभुवर की प्रभु सत्ता पहचानी। सबने दी माँ को मंगलमयी बधाई। सुत ने तारक को मार विजय श्री पाई। हो गया अपर्णा हृदय प्रफुल्लित क्षण में। छाया था दिव्य प्रकाश सकल त्रिभुवन में। माँ ने मन से आशीष दिया दी छाया। मस्तक चूमा कर चूमे अंक बैठाया। जन जन में था उल्लास महासुख छाया। ऋषियों ने असुर विहीन नया युग पाया। धरती का भारी भार हुआ था हल्का। विष घट फूटे चहुदिशि अमृत था छलका। नैरश्य निवड़ में छुपता पड़ा दिखाई। आशा ने गागर गरिमामय छलकाई। था वृहद विजय का पर्व देव ऋषि नाचे। सबने पीड़ित पीड़ा दग्धाक्षर बाँचे। आनंद हुआ आनंद भाव का चेहरा। कट गया यातनामय संकट का घेरा। सबके आकर्षण बिंदु बने सेनानी। सबने झुक झुक कर की सादर अगवानी। गाती थी कोयल संस्तुति गीत सलोने। मधुर ऋतु मधुमाती नाची कोने कोने। पुष्पित पादप चरणों पर पुष्प बिछाते। देखा सबने हंस हंस कर सुर भी लुटाते। छाया था कीर्ति प्रकाश दिव्य दिशि दिशि में। रह गई काली माँ शेष उमा की निशि में। रह गई काली माँ शेष अमा की निशि में। ले चली उड़ा कर पवन कीर्ति कानन में। छा गई अरुण आभा करुणा आनन में। गाते कुमार का यश किन्नर मद माते। महिमा हरिहर की पार्वती की गाते। सब भांति पृथ्वी भार हर कर हो गए शिव सुत अमर। सब ऋषि हुए आश्वस्त हर्षित छा गया वैभव प्रखर। आनंद ही आनंद आतुर छुप गया हर गेह में। आनंद ने पाई अमरता पार्वती के नेह में। यह शौर्य का इतिहास था स्कंद की गरिमा कथा। जनरंजनी भवभंजनी हरती हृदय की सब व्यथा। होकर अपर्णा के ऋणी सब गा रहे जय जय हरे। जय शिव हरे जय शिव हरे जय शिव सुत हरे जय जय हरे। हे वीर व्रतधारी परम पुरुषार्थ हे अक्षर हरे। हे शंभु सुत हे पार्वती कुलदीप हे प्रभुवर हरे। तुमसे हुई उपकृत मही हे दीन दुख दाहक हरे। हे असुर नाशक ऋषि विमोचक हे प्रणत पालक हरे। हे कृतिकाओं के विरल सुत सृष्टि उन्नायक हरे। हे शंभु के शिव अंश हे स्कंद जननायक हरे। हे सत्यवेता सत्य चेता हे सुधी साधक हरे। हे ज्ञान के आधार हे सुख सार सुधी साधक हरे। इति श्री पंचम सर्ग संतति पर्व समाप्त। आगे हम सुनेंगे षष्ठम सर्ग सिद्धि पर्व। ओम नमः शिवाय। ओम।